राजस्थान और मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत के बाद मध्य प्रदेश सरकार ने गुजरात की 2 फार्मा कंपनियों को लेकर गुजरात सरकार को जानकारी साझा की थी। उस पर गुजरात सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। हमारे साथ गुजरात सरकार के स्वास्थ्य मंत्री हैं, उनसे बात करते हैं। ऋषिकेश भाई, मध्य प्रदेश सरकार ने जब आपको बताया कि 2 फार्मा कंपनियों के जो प्रोडक्ट थे वो जो है उनके सैंपल लिए गए थे, उसमें जो रिपोर्ट आया, क्या कहा गया था और उसके बाद गुजरात सरकार ने क्या उसके ऊपर कार्रवाई की है? मध्य प्रदेश की सरकार ने जो एक्शन लिया उसमें जो कंपनियों के कप सिरप से वहां पर जो ये बच्चों की डेथ हुई, उसमें 2 कंपनियां, एक सेफ फार्मा और एक रेंडेक्स फार्मा, दोनों गुजरात बेस हैं और यहां से वो उसका प्रोडक्शन करके वहां पर सप्लाई की गई थी। और इसी दवा की वजह से हुआ ऐसा उनका मानना भी था और वहां पर नॉट स्टैंडर्ड भी हुए और इसकी वजह से हमने ये दोनों दवा कंपनियों को प्रतिबंधित किया है। जितनी भी वो ये कप सिरप बनाती है या कोई दूसरी भी दवाई बनाती है तो उनको प्रतिबंधित किया है, उसको प्रोडक्शन करने के लिए मना भी कर दिया है। जब वहां पर हमने जांच की तो इस जांच में वहां पर कोई ऐसी दवाई नहीं मिली थी, लेकिन अगर उसने बनाया है और बाजार में उसको वितरित किया है, गुजरात में भी किया है, तो सभी को बोल दिया, कंपनी को भी बोल दिया गया है और केमिस्टों को भी बोला है कि अपने पास ये 2 कंपनियों की जितनी भी दवाई है वो रिकॉल करके वो वापस जमा करवाए। गुजरात सरकार ने इस प्रकार की सिरप बनाने वाली गुजरात की जितनी कंपनी है उसके ऊपर भी जांच का आदेश दिए थे। कितनी कंपनी है और किस तरह की जांच उस पर चल रही है? क्या सरकार का जो स्वास्थ्य विभाग है वो क्या कर रहा है उस पर? जितनी भी ओरल लिक्विड मेडिसिन बनती है, दवाइयां बनती है, वो सभी के लिए भी हमने आदेश भी दिए हैं कि सभी जगह पे जांच करके उसका स्टैंडर्ड नक्की किया जाए। सर, गुजरात सरकार की या गुजरात के स्वास्थ्य विभाग की क्या प्रोसेस होती है? क्योंकि मध्य प्रदेश सरकार ने ये सैंपल टेस्ट किए जिसमें जो है ये जो स्टैंडर्ड को पास नहीं किया गया, जो नमूने लिए गए थे उसके अंदर, तो गुजरात सरकार की क्या टेस्टिंग की प्रोसेस होती है और क्या गुजरात सरकार भी इसका कोई जांच करती है या जो है उसकी कोई परीक्षण नहीं किया जाता? गुजरात वैसे तो फार्मास्यूटिकल हब है। पूरे देश के अंदर जितनी भी दवाई बनती है उसमें से 33 दवाई यहाँ गुजरात में ही बनती है और गुजरात में भी जितनी भी बैचेस बनती है उसका रैंडमली वो सैंपलिंग भी होता है और उसकी जांच भी की जाती है। आने वाले दिनों में सरकार बाकी जो कंपनी है उस पर किस प्रकार की कार्रवाई करेगी? क्या ये दोनों कंपनियों की जांच के अलावा और किसी कंपनी के ऊपर अगर जो उनके जो सैंपल्स हैं वो अगर योग्य नहीं हुए तो क्या कोई कार्रवाई होगी, एक्शन होगी? अगर नॉट ऑफ स्टैंडर्ड हुआ तो ये कंपनियां अगर वो कप सिरप के साथ दूसरी भी दवाई बनाती है तो सबके लिए वो उसका चेकिंग भी होगा और वो स्टैंडर्ड है, नॉट ऑफ स्टैंडर्ड है या सब स्टैंडर्ड है, उसकी चेकिंग करते हुए उसको भी प्रतिबंधित करेंगे। धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो ये थे गुजरात सरकार के स्वास्थ्य मंत्री जी ऋषिकेश पटेल, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि मध्य प्रदेश सरकार की जो रिपोर्ट आया था उसके बाद सरकार ने गुजरात की 2 कंपनियां जो वहां पे सिरप भेजी थी उनको प्रतिबंधित कर दिया और बाकी कंपनियों में भी जो इस प्रकार की सिरप बनाती हैं उनके ऊपर जांच की जा रही है। अगर उनके सैंपल में भी अगर कोई गड़बड़ी पाई गई तो उनके ऊपर भी कार्रवाई की जाएगी। गांधीनगर से कैमरामैन जीवन व्यास के साथ ब्रिजेश जोशी, आज तक।